Hello viewers, welcome to my video. Today I'm going to show you my way of feeding pigs, जिसमें घर का पकाया हुआ चावल, चावल का भूसी, अल्कोहल वेस्ट और जेस्टेशन फीड भी शामिल है। जेस्टेशन फीड इज ड्यूरिंग प्रेगनेंसी पीरियड। जेस्टेशन फीड प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स और बेहतर सेहत पाने के लिए ज़रूरी है। मेरा कातुरा की कैपेसिटी 600 ग्राम है, सो आई फीड 3 बाउल per feeding and 3 times a day, so they get around 1.8 kg feed per day. आपको 2.5 kg to 3 kg feed दिन में देना होगा। तो यहाँ मैं खर्चा बचाने के लिए घर का चावल और चावल का भूसी भी मिक्स करता हूँ। तो व्यूअर्स, see you in my next video and please help me by following, liking and subscribing my channel. Thank you.